सस्पेंशन रिप्लेस करना कैसा होता है, ये है इसका शॉक ऑब्जर्वर से। ये अभी इसका पूरा ख़राब हो गया, यहाँ पे पूरा उसका गदी जो निकल पड़ा है ये पूरा ख़राब हो गया, इसलिए मशीन आपका वाइब्रेट करता है। तो आपको सस्पेंशन रिप्लेस करना है। रिप्लेस करना है तो फिर हमको कॉल कर दो, हमने आके आपका रिप्लेस कर देंगे आपका सस्पेंशन भी। तो हमारा टेक्नीशियन ऑल ओवर इंडिया में भी मौजूद है। जहाँ से आप बात कर रहे हैं वहाँ से हमारा सर्विस आपको मिल जाएगा।